हाय सांग मैंने मु सुनील आपन स्वागत करुच्ची मो मॉर्निंग ब्लॉग रे। तो मुझे नुआपाटना बुली जावाई कहती बर्तमान संध्या आसिक आम नुआपाटना बुली जीवु ता पूर्व मुझे सकाळ जो कहती मॉर्निंग ब्लॉग देखा जाऊँ आपन को। तो सकाल 6टा बर्तमान होती से खुद देवाई मुझे छात उपरक आसती जो संध्या बस कहती मुझे देखे बोले नुआपाटना। तो मुझे संध्या बेले नुआपाटना आम बुली जबार अच्छी सिलू मु आ करण बुली जबार अच्छी तो मुझे नुआपाटना देखेबी। तो मुझे उपरवली कहते आम नुआपाटना बुली आसो बोली। तो यहाँ हूँ प्लेस नुआपाटना नदी घाट। जहाँकि आम गाँ पाखे गोटे 1.5 किलोमीटर दूर हम आम गाँ को देखो। देखो तो जदि मो भिडियोटा आपको भल लगा तो लाइक कमेंट शेयर करा जमा भूलें। जय जगन्नाथ।